गाइस सबको राधे राधे। आप देख सकते हैं अभी हम लोग अभी चापाकल बना रहे हैं। चापाकल खोलना है। इसमें समरसेबल पंप लगल है। उसको समरसेबल पंप में का एथी नहीं कर रहा है, पूरा गंदा पानी नहीं कर रहा है। उसको 20 फीट हम लोग कम करेंगे और उसके बाद फिर देखेंगे दोबारा चला के। अभी चापाकल को हम लोग खोलेंगे। आप देख सकते हैं अभी हम लोग भरत लगल है, नोट उट कर रहा है। देखिए उसके बाद हम अभी लगेंगे। अभी हम देख सकते हैं, अभी हमको दिखाते हैं चापाकल को उठा के।